आप एक फॉर्मूला 1 रेसिंग कार कभी नहीं चला पाओगे, मजाक से हटके, लेकिन इस कार को एक बिल्ली आराम से चला लेगी। अब गाली देने से पहले इसके पीछे का साइंस जान लो। एक आम आदमी का रिएक्शन टाइम होता है 0.15 सेकंड और एक F1 ड्राइवर का रिएक्शन टाइम होता है 0.2 सेकंड, लेकिन एक बिल्ली का रिएक्शन टाइम होता है 0.04 सेकंड। F1 कार चलाते वक्त बॉडी के ऊपर 30 से 40 किलो का फोर्स लगता है और एक बिल्ली इतना फोर्स आराम से सह लेगी। बस ट्राई मत करना। और इनकी सैलरी जानकर आपकी चीख निकल जाएगी। पर उसे जानने से पहले अगर आप कोई बिल्ली नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो एक इंसान है, बिल्ली नहीं। वेल, F1 रेसर साल का 150 से 200 करोड़ रुपए कमाते हैं। बाकी आपको कार पसंद है या बाइक, नीचे